को पाव लीटर दूध ले लेना है। 1 चम्मच की मात्रा में सफ़ेद तिल डाल देना है उस पाव लीटर दूध के अंदर और उस दूध को उबाल देना है। उबालना है 15 से 20 उबालने के बाद उसको उतार के रख देना है नीचे। जब वो ठंडा हो जाता है, ठंडा होने के बाद आपको खाली पेट इसी का सेवन करना है कुछ दिनों तक। इतने दिनों तक इसका सेवन आपको करना है कि जब तक आपके हड्डियों से कट-कट की आवाज़ बिल्कुल बंद ना हो जाए, तब तक आपको इसका सेवन करते रहना है। नमस्कार दोस्तों, मैं प्रेम नाथ और मैं आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल जड़ी बूटी का देशी नुस्खा में बहुत-बहुत स्वागत। दोस्तों, आप इसे देख रहे हैं तो जानते भी होंगे, अगर नहीं जानते तो मैं क्या करने के लिए बैठा हूँ आपको बताने के लिए। दोस्तों, आप इसको देख लो और पहचान लो। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हमारे बहुत से भाई ऐसे हैं, बहुत सी माताएँ ऐसी हैं कि जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम क्या होती है दोस्तों, कि अगर वो खड़े होते हैं तो भी उनके हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है, बैठते हैं तो भी उनके हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है। देखा होगा आपने, आपके आस-पास में ऐसे लोग हैं बहुत लोग कि जो बैठते हैं तो उनके हड्डियों से कट की आवाज़ आएगी, खड़े होते हैं तो उनके हड्डियों से कट की आवाज़ आती है। कट-कट की आवाज़ जो आती है, आज मैं उसी के बारे में बात करूँगा कि आपको अपने हड्डियों के कट-कट की आवाज़ को बिल्कुल जड़ से कैसे ख़त्म कर देना है। आप उसमें से खट-खट की जो आवाज़ आती है वो बिल्कुल आना बंद हो जाएगी। मैं एक छोटी-सी औषधि लेके आया हूँ, उसके लिए उस औषधि का आपको इस्तेमाल करना है। इस्तेमाल करने के बाद आपको कट-कट की आवाज़ सुनने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या है कि जो ये औषधि देख रहे हो आप, इसको देख लीजिए और पहचान लीजिए। दोस्तों, बहुत से हमारे भाई हैं कि जिनको देखते ही पहचान गए होंगे कि ये क्या है, और बहुत से हमारे ऐसे भाई हैं कि जिनको समझ में नहीं आया होगा कि ये क्या है, किस चीज़ का बीज है। तो दोस्तों, ये सफ़ेद तिल है। इसी का आपको इस्तेमाल करना है अपने कट-कट के हड्डियों की आवाज़ को बिल्कुल जड़ से ख़त्म करने के लिए। जो सफ़ेद तिल है, इसमें बहुत ज़्यादा तादाद में कैल्शियम, प्रोटीन बहुत ज़्यादा तादाद में पाया जाता है, जो हमारे कट-कट की आवाज़ को बिल्कुल जड़ से ख़त्म करता है। कैल्शियम। उसके लिए आपको करना क्या है कि ये जो सफ़ेद तिल आप देख रहे हो, इसी का आपको इस्तेमाल करना है आपको अपने कट-कट की आवाज़ को बिल्कुल बंद करने के लिए, अपने जोड़ों के कट-कट की आवाज़ को बंद करने के लिए। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम है आपको या आपके घर में किसी को या आपके यार दोस्तों को, किसको भी है, अगर आपके नज़र में कोई भी है, तो आप उस इंसान को इस औषधि के बारे में ज़रूर बताना है कि ये औषधि आप इस्तेमाल कर लीजिए, आपके कट-कट की आवाज़ बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, वो कट-कट की आवाज़ आती है, अभी तो कट-कट की आवाज़ आ रही है, कुछ दिनों में उसी घुटनों में आपके दर्द होने लग जाएगा और दर्द इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि आपका खड़ा होना भी बिल्कुल भारी हो जाएगा, आप खड़े नहीं हो पाओगे। ऐसा है, क्योंकि टाइम रहते ही आप अगर उसका इलाज कर दोगे तो आपको अच्छा है, नहीं तो बाद में बहुत ज़्यादा पछतावा होगा आपको, आप उसका इलाज भी नहीं कर पाओगे। ज़्यादा अगर प्रॉब्लम बढ़ जाएगी, ज़्यादा दिक्कत बढ़ जाती है तो उसका इलाज भी नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, टाइम रहते ही किसी भी बीमारी का इलाज कर देना बहुत अच्छी बात है और अपनी बॉडी को आप स्वस्थ और तंदुरुस्त रख सकते हैं। दोस्तों, उसके लिए आपको करना क्या है कि ये सफ़ेद तिल ले लेना है, आपको सफ़ेद तिल ले लेना है। सफ़ेद तिल लेने के बाद आपको पाव लीटर दूध ले लेना है। 1 चम्मच की मात्रा में सफ़ेद तिल डाल देना है उस पाव लीटर दूध के अंदर और उस दूध को उबाल देना है। उबालना है 15 से 20 उबालने के बाद उसको उतार के रख देना है नीचे। जब वो ठंडा हो जाता है, ठंडा होने के बाद आपको खाली पेट इसी का सेवन करना है कुछ दिनों तक। इतने दिनों तक इसका सेवन आपको करना है कि जब तक आपके हड्डियों से कट-कट की आवाज़ बिल्कुल बंद ना हो जाए, तब तक आपको इसका सेवन करते रहना है। आपके जोड़ों के हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आना बंद हो जाती है तो भी लंबे समय तक आप इसका सेवन कर सकते हैं। नहीं बंद हो जाती है तो आप इसका भी सेवन बंद कर दीजिए। वो आपके ऊपर है, आप कितने दिन तक इसका सेवन कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप लंबे समय तक सेवन करोगे तो भी आपको इसका बेनिफिट मिलने वाला है, इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होने वाला है। तो दोस्तों, जिस प्रकार से वीडियो में बताया जाता है, जितनी मात्रा बताई जाती है औषधि की उतनी ही लेनी रहती है, क्योंकि ये जड़ी बूटियाँ ऐसी चीज़ होती हैं कि अगर ज़्यादा मात्रा में आप उसका सेवन करोगे तो आपको साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा और इसका साइड इफ़ेक्ट बहुत भयानक होता है। तो आपको जितनी मात्रा में बताया जाता है उतनी ही मात्रा में उसका सेवन करना रहता है, उतनी ही मात्रा में उसका इस्तेमाल करना रहता है। तो दोस्तों, जिस प्रकार से वीडियो में बताया गया उसी प्रकार से आप इसका सेवन करिए, उसी प्रकार से आप इसका इस्तेमाल करिए। ये रही आज की जानकारी अगर अच्छी लगी हो आपको तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर दें, ताकि ज़रूरतमंद तक वीडियो पहुंच सके, वो भी इस औषधि का लाभ ले सके। दोस्तों, फिर मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।